बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, वेलकम टू लेक्चर नंबर 10 ऑफ द कोर्स ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग। इन द प्रीवियस लेक्चर आई हैव शोन यू अ डिस्टेंस एग्जांपल प्रोग्राम एंड इन दैट प्रोग्राम वी ओवरलोड प्लस प्लस एंड माइनस माइनस ऑपरेटर। प्लस प्लस एड्स वन इन द फीट एंड वन इन द इंचेस एंड माइनस माइनस बेसिकली सब्ट्रैक्ट वन फ्रॉम द फीट एंड वन फ्रॉम द इंचेस। And we have write the prefix and postfix version of these two operators. Prefix means pre-increment and post-increment version of these two operators. And then we come to the overloading binary operator in the previous lecture. And then I have shown you how we can add two distance object, and in order to perform that operation, what function should be incorporated in the definition of the distance class. So let's have a look on that function. So this is the statement in the main function. We want to add d1 and d2 object of a distance class and want to store the addition of these two distance in the object d3, that is also the object of distance class. So this is the function that we need in the definition of the distance class. So the thing to be noted here that whenever we perform the binary addition of the object, for example, here we are performing with the distance class, so one of the object become the invoking object of the corresponding overloaded function, and the other object will be passed to that function as a parameter. So the object on the left side of the operator, so plus operator hai, iske do operands hain, ek operand object jo hai wo left side pe aa raha hai, that become the invoking object that invoke this operator plus function, and the object that are on the right side of that operator will be passed to that function as a parameter here, right? So jab control jahan par aa jayega, now it will create a float variable I at the inches. So this inches is the inches of d1 object, that is the invoking object. So invoking object ke jo parameter, jo private data member hai, they are directly accessible in the function, right? And then d2 dot inches are the inches of the object in the parameter, and similarly we add the feet. So here you can also perform the operation. If inches is greater than 12, then you can add one in the feet as well, right? And then you return by you first create an object of distance class with the value of feet f and inches I, right? So it will create a nameless object and then that return that object, and then that object will be assigned to d3. So us object ki jo values thi feet aur inches ki wo assign ho jayengi d3 ke feet aur inches ko, right? So binary operator mein ek parameter as a argument jayega, जो कि एक ऑब्जेक्ट ऐसा आर्ग्यूमेंट जाएगा जो कि ऑपरेटर के राइट तरफ आ रहा है, और इन द अदर ऑब्जेक्ट दैट इज ऑन द लेफ्ट साइड ऑफ द ऑपरेटर विल बी द इनवोकिंग ऑब्जेक्ट। इन टुडेज लेक्चर वी विल सी द ओवरलोडिंग बाइनरी ऑपरेटर इन मोर डिटेल, दैट इज वी ओवरलोड प्लस माइनस एंड इक्वल ऑपरेटर फॉर 3D class. 3D class has the three parameter three private data members x, y and z axis, values of these three axes. And then less than operator for a distance class, for example, if we compare two distance 1, d1 is less than d2, true false, right? The function, then that overloaded function for less than operator will return true or false, right? We'll see it. And then we overload plus equals operator for a distance class, that is we should be able to, instead of writing d1 is equal to d1 plus d2, we can write d1 plus equals d2, right? So if you overload operator, it doesn't mean that you can perform plus equal operation. ठीक है, अगर आपने plus का operator overload कर दिया, doesn't mean that you can write d1 plus equals d2, right? For that you have to separately overload plus equal operator. And then we will see how we can overload the subscript operator for a safe array class. We will write a array class in which we can store value, and then we can overload this subscript operator, these two square brackets that are called the subscript operator for the array, and it will check whether the array index is out of bound or not, for example. And then if we get enough time, we will go to the data conversion. So overloading plus minus and equal binary operators.
So this is the 3D class. It has three private data member. So I haven't write the private keyword over here, right? Why? Because by default the parameter in the class are private. So if you have to make it public, you can write a keyword public. Now these 1, 2, 3, 4, 5, 6, the six functions are the public functions, and जहाँ पर आपने कुछ लिखा नहीं है एक्सेस स्पेसिफाई नहीं किया हुआ वहाँ पर वो तमाम चीज़ें जो हैं वो प्राइवेट होंगी. सो एक्स वाई जी आर द प्राइवेट डेटा मेंबर ऑफ द क्लास. सो दिस इज द डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर दैट इनिशियलाइज ऑल द थ्री पैरामीटर्स विद जीरो एंड देन अ कंस्ट्रक्टर विद थ्री आर्ग्यूमेंट्स. द आर्ग्यूमेंट्स आर आई जे के द वैल्यू ऑफ थ्री एक्सेस एंड इट विल इनिशियलाइज द थ्री प्राइवेट डेटा मेंबर ऑफ दैट ऑब्जेक्ट. एंड देन this is the overloaded function for the plus operator. For example, if you add two 3D object and this is the operator for the assignment, if you are assigning one object to another object. So assignment jo hai agar dono ऑब्जेक्ट की टाइप सेम है. फॉर एग्जाम्पल आपके पास 3D के दो ऑब्जेक्ट्स हैं या आपके पास डिस्टेंस के दो ऑब्जेक्ट हैं तो असाइनमेंट इज बाय डिफॉल्ट सप्लाई बाय द C++ कंपाइलर. सो दोनों ऑब्जेक्ट की टाइप सेम है. आप भी इसको लिख सकते हैं, ओवरलोड कर सकते हैं उसका फंक्शन, बट दैट इज बाय डिफॉल्ट इम्प्लिसिटली सप्लाइड बाय द C++ कंपाइलर. सो ये आपको इम्प्लिसिटली आपको ये फैसिलिटी प्रोवाइड करता है कि अगर इफ़ यू राइट D1 इज इक्वल टू D2 सेमी कॉलन, सो दोनों ऑब्जेक्ट जो हैं वो डिस्टेंस क्लास के हैं, अगर दोनों ऑब्जेक्ट सेम क्लास से बिलोंग करते हैं देन यू कैन राइट D1 इज इक्वल टू D2 सेमी कॉलन विदाउट राइटिंग दिस फंक्शन. ये जो ओवरलोडेड फंक्शन है इक्वल ऑपरेटर का या ऑपरेटर इक्वल का जो हमने ओवरलोडेड फंक्शन लिखा है ये लिखे बगैर आप ये ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं, बट स्टिल यू कैन राइट ऑपरेटर इक्वल फंक्शन इन द क्लास. एंड देन द ऑपरेटर माइनस फंक्शन टू ओवरलोड माइनस ऑपरेटर एंड देन द शो फंक्शन. नाउ लेट्स सी वन बाय वन द डेफिनेशन ऑफ दिस फंक्शन. सो सो दिस फंक्शन रिटर्न द ऑब्जेक्ट ऑफ 3D. Why? Because so that we can write, for example, A is equal to B minus C semicolon, where A, B and C are the object of 3D class. Now B minus C operation will be performed and then by this function, and then it returns a temp object because the return type is 3D that will be assigned to the object A. So you can write here A is equal to B minus C. राइट. सो बी माइनस सी जब वेयर ए बी एंड सी आर द ऑब्जेक्ट ऑफ 3D क्लास. सो वेन एवर दिस स्टेटमेंट बी माइनस सी अपीयर इट इन्वोक दिस फंक्शन. राइट. जब ये फंक्शन इन्वोक होगा सो इट दिस फंक्शन देन मस्ट रिटर्न सम वैल्यू दैट विल बी असाइन टू ए. राइट. सो दैट्स वाई द रिटर्न टाइप ऑफ दिस फंक्शन इज 3D. द टाइप मस्ट बी सेम एज द टाइप ऑफ द ऑब्जेक्ट ओवर हेयर दैट इज ए. सो इस फंक्शन में क्या कर रहे हैं, वी आर क्रिएटिंग अ टेम्परेरी ऑब्जेक्ट. राइट. एंड उस टेम्परेरी ऑब्जेक्ट के टेम्प के वी आर क्रिएटिंग एन ऑब्जेक्ट, रदर देन सेइंग टेम्परेरी ऑब्जेक्ट वी कैन से वी आर क्रिएटिंग ए टेम्प ऑब्जेक्ट. और टेम्प ऑब्जेक्ट के हम एक्स में और वाई और जी जो तीनों प्राइवेट डेटा मेंबर हैं उसमें हम वैल्यू जो साइन कर रहे हैं दैट इज एक्स माइनस OP2.x. सो ओपी इज़ द पैरामीटर. सो यहाँ पर बी इज द इन्वोकिंग ऑब्जेक्ट एंड सी बिकम्स द पैरामीटर टू दैट फंक्शन. सो बी के जो प्राइवेट डाटा मेंबर हैं एक्स वाई जी दे आर डायरेक्टली एक्सेसिबल. सो ये जो एक्स है, ये जो मैं एक्स शो कर रहा हूँ यहाँ पे, ये जो वाई शो वाई है और ये जो जी है, दीज आर द प्राइवेट डाटा मेंबर ऑफ बी. सी के जो प्राइवेट डाटा मेंबर हैं वो OP2 में कहाँ पर कॉपी हो जाएंगे बिकॉज दिस इज पास बाय वैल्यू. राइट. सो यहाँ पर कॉपी हो गए हैं वो. अब OP2.x बेसिकली दैट इज द वैल्यू ऑफ द प्राइवेट डाटा मेंबर ऑफ सी एंड द नेम ऑफ दैट प्राइवेट डाटा मेंबर इज एक्स. एंड देन OP2.y इसकी वैल्यू सेम वही होगी जो सी के प्राइवेट डाटा मेंबर वाई की वैल्यू है. एंड OP.z इसकी भी वैल्यू वही होगी जो सी के जो जी प्राइवेट डाटा मेंबर है उसकी वैल्यू है. नाउ यू सब्ट्रैक्ट दीज वैल्यूज. सो एक्स की वैल्यू एक्स से सेपरेट कर दी, आंसर आपने स्टोर कर दिया टेम्प डॉट एक्स में, वाई की वाई में, OP2.y में सेपरेट कर दी और आंसर आपने स्टोर कर दिया इसका टेम्प डॉट वाई. एंड सेम इज द ऑपरेशन, सेम ऑपरेशन विल परफॉर्म विद द जी एक्सिस वैल्यू ऑफ द टू ऑब्जेक्ट्स एंड देन यू रिटर्न द टेम्प ऑब्जेक्ट. सो टेम्प ऑब्जेक्ट में अब
बी के एक्स वाई जी और सी के एक्स वाई जी का सब्ट्रैक्ट फॉर्म में एक्स वाई जी की वैल्यूज आ गई हैं. नाउ व्हेन दैट ऑब्जेक्ट विल बी रिटर्न, सो इट विल बी असाइन टू ए. नाउ हियर आफ्टर दिस ऑपरेशन वी गेट एन ऑब्जेक्ट ऑफ 3D क्लास एंड इक्वल के इस तरफ भी हमारे पास ऑब्जेक्ट है 3D क्लास का. सो दिस कन्वर्जन विल ऑटोमेटिकली परफॉर्म बाय द C++ कंपाइलर इफ वी हैवंट प्रोवाइड ऑपरेटर इक्वल साइन फंक्शन राइट इन द क्लास डेफिनेशन, इन द क्लास डेफिनेशन ऑफ 3D क्लास. बट जब ये फंक्शन है तो ये फंक्शन एग्जीक्यूट होगा, वी विल सी दिस फंक्शन राइट. सिमिलरली प्लस ऑपरेटर, अगर यहाँ पर प्लस का ऑपरेशन परफॉर्म करना होगा तो बी बिकम द इन्वोकिंग ऑब्जेक्ट एंड सी ऑब्जेक्ट विल बी पास टू दिस फंक्शन ऑपरेटर प्लस फंक्शन एज अ पैरामीटर. तो यहाँ पर ऑप टू में सी की वैल्यूज आ जाएंगी. नाउ यू आर एडिंग दीज टू वैल्यूज, एक्स की वैल्यू, वाई की वैल्यू और जी की वैल्यू को ऐड कर लिया. सो दिस शुड बी वाई ऑफ टू डॉट वाई. सो यहाँ पे ऐड कर लिया एंड एक टेम्प नाम से ऑब्जेक्ट बना लिया और टेम्प के एक्स वाई जी में ये वैल्यू सेव कर दी एंड देन वी रिटर्न द टेम्प. रिटर्न जब करेंगे दैट विल बी असाइन टू ए. ओके एंड देन ओवरलोडेड असाइनमेंट ऑपरेटर. सो असाइनमेंट ऑपरेटर में क्या हो रहा है कि ये अब फंक्शन कब इन्वोक होगा, ऑपरेटर इक्वल का फंक्शन कब इन्वोक होगा, जब लेट्स गो बैक, जब आपके पास बी प्लस सी जब ऑपरेशन परफॉर्म होगा तो ये वाला फंक्शन एग्जीक्यूट होगा, ऑपरेटर प्लस वाला फंक्शन. ऑपरेटर प्लस वाला फंक्शन क्या रिटर्न करेगा, एक ऑब्जेक्ट रिटर्न करेगा एंड दैट ऑब्जेक्ट विल बी रिटर्न बाय वैल्यू राइट. सो बाय वैल्यू जब ये ऑब्जेक्ट रिटर्न करेगा, नाउ द स्टेटमेंट बिकम ए इक्वल्स टू दैट ऑब्जेक्ट. दैट ऑब्जेक्ट द टाइप ऑफ दैट ऑब्जेक्ट इज 3D राइट. दिस मीन्स दैट ए इज अ 3D ऑब्जेक्ट एंड द ऑब्जेक्ट ऑन द लेफ्ट साइड ऑफ द इक्वल साइन दैट इज ऑल्सो द 3D ऑब्जेक्ट. द टाइप ऑफ दीज टू ऑब्जेक्ट आर सेम. नाउ इट विल लुक फॉर अ ऑपरेटर इक्वल फंक्शन विद इन द डेफिनेशन ऑफ 3D क्लास. अगर वो फंक्शन एग्जिस्ट करता है तो उस फंक्शन को एग्जीक्यूट करेगा, अगर वो फंक्शन एग्जिस्ट नहीं करता तो वो खुद से इसका इक्वल का साइन का फंक्शन, ऑपरेटर इक्वल का फंक्शन प्रोवाइड करेगा और इसको एग्जीक्यूट कर देगा. वी हैव सीन दिस थिंग इन द डिस्टेंस क्लास जब हम लिखते थे, लाइक मैंने अभी आपको पिछली स्लाइड में शायद शो किया है, D3 इज इक्वल टू D1 + D2 राइट. सो वी प्रोवाइड द फंक्शन फॉर D1 + D2 ऑपरेशन, इट विल रिटर्न द ऑब्जेक्ट ऑफ डिस्टेंस. ठीक है, एक ऑब्जेक्ट, नेमलेस ऑब्जेक्ट क्रिएट करके वो रिटर्न कर देता था. नाउ हमारे पास अब एक्सप्रेशन क्या बनती है, D3 इक्वल्स टू नेमलेस ऑब्जेक्ट ऑफ डिस्टेंस क्लास राइट. सो बोथ द टाइप ऑफ बोथ द ऑपरेंड ऑफ द इक्वल साइन दैट इज ऑन द लेफ्ट साइड एंड ऑन द राइट साइड दे आर द सेम. नाउ द ऑपरेटर इक्वल फंक्शन इज परफॉर्म बाय द C++ बाय इटसेल्फ इफ वी हैवंट प्रोवाइड ऑपरेटर इक्वल फंक्शन इन द डिस्टेंस क्लास. इस पर्टिकुलर केस में डिस्टेंस 3D क्लास में हमने ऑपरेटर इक्वल का फंक्शन प्रोवाइड कर दिया है. सो जब भी एक्सप्रेशन हमारे पास बनेगी ए इज इक्वल टू लेट्स से द ऑब्जेक्ट ऑफ टाइप डिस्टेंस, सॉरी द ऑब्जेक्ट ऑफ 3D क्लास. सो दोनों 3D क्लास के ऑब्जेक्ट हैं. नाउ हियर ए बिकम द इन्वोकिंग ऑब्जेक्ट और जो हमारे पास जो इक्वल साइन के राइट तरफ ऑब्जेक्ट होगा दैट इज द बेसिकली ऑब्जेक्ट पास बाय आर्ग्यूमेंट राइट. नाउ लेट सी दिस ऑपरेटर इक्वल फंक्शन. सो दिस इज द ऑब्जेक्ट, दिस ऑप टू ऑब्जेक्ट कंटेन्स द वैल्यू ऑफ द ऑब्जेक्ट दैट अपीयर्स ऑन द राइट साइड ऑफ द इक्वल साइन. सो राइट साइड का जो ऑब्जेक्ट है उसकी वैल्यूज लेफ्ट वाले को असाइन होंगी और लेफ्ट वाला जो ऑब्जेक्ट है वो इस असाइनमेंट स्टेटमेंट में बेसिकली इन्वोकिंग ऑब्जेक्ट है जिसने इन्वोक किया है ऑपरेटर इक्वल वाले फंक्शन को राइट. सो नाउ हियर वी असाइन द x-axis value, y-axis value and z-axis value to these three objects and return this pointer, right? And then we have a show function which shows the value of x, y and z. Now this is a main function, right? So main function mein humne object banaya, a object banaya, b banaya aur c banaya hai. और ए की वैल्यूज को 1, 2, 3, बी की वैल्यूज को 10, 10, 10 से इनिशियलाइज कर दिए. एंड देन वी हैव अ स्टेटमेंट शो वैल्यूज, show value of A, then it writes show value of A in the output and then we call the function A.show. So A.show क्या करेगा, x, y, z की वैल्यू को प्रिंट कर देगा, x,
y और z वैल्यू को उसने प्रिंट कर दी, किस ऑब्जेक्ट की, a ऑब्जेक्ट की, एंड दीज वैल्यूज आर 1, 2, 3, राइट। सो देन द ओरिजिनल वैल्यू ऑफ b ऑब्जेक्ट, सो b ऑब्जेक्ट की ओरिजिनल वैल्यू क्या है, 10, 10, बिकॉज वी आर कॉलिंग बी डॉट शो फंक्शन नाउ, सो इट प्रिंट्स द वैल्यूज ऑफ x, y एंड z, बट किस ऑब्जेक्ट की, b ऑब्जेक्ट की, और वैल्यूज क्या है, 10, 10, 10, सो दीज आर प्रिंटेड ऑन द स्क्रीन, राइट। देन वी परफॉर्म ऑपरेशन b माइनस a, सो b क्या है 10, माइनस a, a क्या है, b इज 10, 10, 10 एंड a इज 1, 2, 3, राइट। a के प्राइवेट डेटा मेंबर की वैल्यूज 1, 2, 3 है। सो इसमें ऑपरेशन क्या परफॉर्म होगा, ये पहली वैल्यू जो है x एक्सिस को डिनोट कर दिया, सो दैट इज 10 माइनस 1, राइट, सो इट शुड बी 9, यस इट इज 9, एंड देन द सेकेंड वैल्यू इज 8 एंड द थर्ड वैल्यू विल बी 7, सो इसके अकॉर्डिंगली वैल्यूज चेंज हो रही हैं। सो पहला जो ऑपरेशन परफॉर्म होगा x एक्सिस के दरमियान होगा, सो b के जो x की वैल्यू है दैट इज 10, a के जो x की वैल्यू दैट इज 1, सो 10 माइनस 1 होगा, सेकेंड ऑपरेशन 10 माइनस 2 दैट इज 8, एंड थर्ड ऑपरेशन 10 माइनस 3 दैट इज 7। सिमिलरली यू कैन परफॉर्म द अदर ऑपरेशन एज वेल। सो जब हमारे पास ये एक ऑब्जेक्ट रिटर्न करेगा, सब्ट्रैक्ट हुआ हुआ, एंड देन दैट ऑब्जेक्ट विल बी असाइन टू c, एंड फॉर दैट दिस फंक्शन विल बी इन्वोक्ड, राइट। एंड सिमिलरली यू कैन परफॉर्म द ऑपरेशन फॉर द एडिशन एज वेल, राइट। ओके, मल्टीपल ओवरलोडिंग, सो वी हैव सीन डिफरेंट यूजेज ऑफ प्लस ऑपरेटर, फॉर एग्जाम्पल टू एड टू डिस्टेंस एंड टू कंकैटिनेट स्ट्रिंग्स। इन द लास्ट क्लास वी हैव ओवरलोड दिस प्लस ऑपरेटर फॉर दीज टू ऑपरेशंस, सो यू कुड पुट दीज टू क्लासेज टूगेदर इन द सेम प्रोग्राम एंड सी प्लस प्लस वुड स्टिल नो हाउ टू इंटरप्रेट प्लस ऑपरेटर। सो आपके पास एक फाइल है, एक प्रोग्राम है जिसमें आपके पास एक क्लास है डिस्टेंस की, एक क्लास है स्ट्रिंग की। अब दोनों क्लासेस में आपने प्लस ऑपरेटर को ओवरलोड किया हुआ है। नाउ इफ यू राइट द स्टेटमेंट इन द मेन, फॉर एग्जांपल d3 इज इक्वल टू d1 प्लस d2 सेमीकोलन, नाउ हाउ C++ नोज दैट इट हैज टू एग्जीक्यूट द ऑपरेटर प्लस फंक्शन ऑफ द डिस्टेंस क्लास बट नॉट द स्ट्रिंग क्लास, बिकॉज d1 और d2 जो ऑब्जेक्ट हैं वो डिस्टेंस क्लास के ऑब्जेक्ट हैं। और इफ यू राइट S3 इज इक्वल टू S1 प्लस S2, वेयर S1 एंड S2 आर द ऑब्जेक्ट ऑफ द स्ट्रिंग क्लास, नाउ द हाउ द C++ कंपाइलर मेक डिफरेंशिएट दैट नाउ फॉर S1 प्लस S2 इट हैज टू इन्वोक द ऑपरेटर प्लस फंक्शन दैट अपीयर्स इन द स्ट्रिंग क्लास। इट सेलेक्ट्स द करेक्ट फंक्शन टू कैरी आउट द एडिशन बेस्ड अपॉन द टाइप ऑफ द ऑपरेंड। सो इस केस में जिसमें हमारे पास डिस्टेंस के ऑब्जेक्ट्स हैं, इट विल लुक एट द टाइप ऑफ द ऑपरेंड, सो डिस्टेंस डिस्टेंस, नाउ इट विल execute operator plus function and which object is becomes the invoking object, d2 object jo hai ye invoking object ban jayega aur d3 object will be passed to that function as a parameter, as an argument. In this case, so s1 and s2 are the object of a string class, so s2 become the invoking object and it will invoke the operator plus function of the string class and s2 will be passed to that function as a parameter. So you can overload plus operator for multiple classes. If you perform the operation x plus y where x and y are the integers, then it will look at the type of the operands x and y, they are the integers, so it will execute the addition function that is there in the C++ library, but not from the distance or the string class, right? Now let's see how we can overload the comparison operator. So for example we have these two distance value in the main function, theek hai, ye do distance humne bana diye -1 -2, and we are comparing whether -1 is less than -2. If it is, it display the message -1 is less than -2, otherwise it display the message -1 is greater than or equal to -2. So now for that operation we have to write an overloaded function, right? Now the return type of this operator less than function should be bool. This function belongs to a distance class, the name of the function is operator less than. So two parameters hain, ek parameter ban jayega invoking object, the second parameter becomes the will be passed to the function as an argument. So second parameter jo hai wo as a argument pass hua function ko. The function is constant because it cannot change to why we make the function constant, इसको रिस्ट्रिक्ट करने के लिए कि वो जो इन्वोकिंग ऑब्जेक्ट है उसके प्राइवेट डाटा मेंबर की वैल्यूज चेंज ना कर सके, राइट।
देन व्हाट वी डिड इज हमने इन्वोकिंग ऑब्जेक्ट के फीट और इंचेस को, सो इंचेस को डिवाइडेड बाय 12 करेंगे, दैट मींस आपने फीट में कन्वर्ट कर लिया और उसको फीट में ऐड किया, सो वी गेट अ डिस्टेंस इन फीट. ठीक है, सो डिस्टेंस हमें फीट में मिल गया. अब जो ऑब्जेक्ट टू था, डिस्ट टू, दैट इज़ ऑन द राइट साइड ऑफ द लेस देन साइन, दैट विल पास टू एज अ पैरामीटर. सो इसकी वैल्यूज डी टू ऑब्जेक्ट, जो लोकल ऑब्जेक्ट है उसमें कॉपी हो जाएंगी. डैश टू की वैल्यू डी टू ऑब्जेक्ट में, जो कि डिस्टेंस का, जो कि लोकल ऑब्जेक्ट है फॉर द ऑपरेटर लेस देन फंक्शन, इसमें कॉपी हो जाएंगी. सो आपने देन इसकी वैल्यूज को भी, इसके इंचेस को फीट में कन्वर्ट किया और इसको फीट में ऐड करने के बाद बी एफ टू वेरिएबल में स्टोर कर दिया. देन यू हैव अ कंडीशनल ऑपरेटर इफ बी एफ वन, इफ द डिस्टेंस इन द डेस्ट वन, that is bf1 is less than bf2, if it is it returns true, otherwise false. So bool is the data type that that basically comes from the boolean algebra, that is true or false. So the value of the bools are usually true and false. So for example, in this particular case, it seems like the value of the distance 1, dest 1 object are smaller. So here, it will, this function will return true. So the statement will become here, if true, so it will execute dest 1 is less than dest 2, right? So let's go to the program. Okay, this is the distance class. Ye hamare paas distance class hai, jisme constructor, डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर, कंस्ट्रक्टर विद टू आर्ग्यूमेंट, गेट फंक्शन, शो टेस्ट फंक्शन, ऑपरेटर प्लस फंक्शन भी ओवरलोड हुआ है इसमें. नाउ वी ओवरलोड ऑपरेटर लेस देन फंक्शन. सो सिमिलरली वी कैन ओवरलोड ऑपरेटर ग्रेटर देन फंक्शन, ऑपरेटर लेस देन और इक्वल टू फंक्शन, ऑपरेटर ग्रेटर देन इक्वल टू फंक्शन. फॉर एग्जाम्पल, ऑपरेटर लेस देन और इक्वल टू फंक्शन को ओवरलोड करना है, जस्ट राइट दिस. सो ऑपरेटर लेस देन और इक्वल टू को भी आपने ओवरलोड कर दिए, राइट? So what we did here is, instead of just comment out these cout statements, we also comment out these statements as well. So okay, I think I can just write a neat copy of the program. So just comment out all the main function. Distance dest 1 3, 4.5, comma dest 2, दो ऑब्जेक्ट्स बना लेते हैं, एंड 5, 6.78, राइट? इफ dest 1 इज लेस देन dest 2, इफ इट इज देन प्रिंट अ मैसेज सी आउट dest 1 is less than dest 2, right? End line, semicolon, and in the else part we write the message cout dest 1 is less than or equal to, is basically greater than or equal to dest 2, and line. Okay, let's compile the program, execute it. So dest 1 is less than dest 2 because the values of dest 1 are smaller. So let's say we change it to 9. Now see what is the difference, what message it is displayed. Now display the message dest 1 is greater than or equal to dest 2. So what if the values are same, 6.78 and the value here is 5. Let's see. Again, it display the message dest 1 is greater than or equal to dest 2, right? So in this way, we can overload less than operator, less than or equal to, greater than or equal to, not equal to, or equal to operators. Okay. Now overloading arithmetic plus equal operator. So let's say we have a statement like this. So in the main function, we create two objects, that is dest 1, initialize it with value 3 and 2.5, and then dest 2, initialize it with value 5
comma 3.25, right? And then we perform this operation. So to in order to perform this operation, we have to overload or include a function operator plus equal. We have to provide an overloaded function for plus equal sign, right? So that is the operator. So one of the object is the invoking object, that is test one. So it will be it is so the private data member of test one will be directly accessible in the function operator plus equal, and the operand that appears, operand object that appears on the right side of that plus equal operator, that is dash 2, that will be passed as an argument to this function. So here as an argument is function ko pass ho jayega, and the whose values are copied in the local object d2 of the type distance, and that local object is the local to this operator plus function. Theek hai? Okay, now what operation we perform? Feed plus equal to d2 dot feed, that is feed is equal to feed plus d2 dot feed, and inches is equal to inches plus d2 dot inches, right? Then we check if inches is greater than 12. If it is, we subtract 12 from inches and add 1 in feet, and that's it. There is no need for the return. Why? Because we already changed the value of dash 2. So now if you print the value of dash 2 by calling the function we already changed the value of dash 1 object. So if you call the function show dest with the dest 1 object, it will print you the value. For the feet it is 8, and for inches it will print 5.75, right? So let's go to the program. So in this case you can overload lot of operators, minus equal operator. So minus will do the same, just the difference is you put the minus sign over here, right? So this is the less than operator, and this is plus operator, plus equal to operator, right? So let's comment out this previous code and make two functions of distance, test one, initialize it with value, let's say 2, 4.0, test two is 3, 2.5, then test 1 plus equal test 2 operation, and then cout. So that cout statement control v, right? So hum test 1 ki value ko dekhte hain, kya wo addition ka operation perform ho gaya. Compile and execute it. So now it add the distance in dest one object and dest two object, and assign that sum to dest one object. So it put the same effect, that function, right? So ye function jo hai operator plus equals, ye effect isi tarah se nikal raha hai ki produce kar raha hai ki jis tarah se aap plus equal ka operator ko solve karte hain, right? Now let's see the subscript operator. The subscript operator, which is normally used to access array element, can also be overloaded. So aap isko bhi overload kar sakte hain, that is you can overload this operator for your user defined class, right? So this is useful if you want to make a safe array, and the safe array is the one that automatically checks the index number you use to access the array to ensure that they are not out of bound. Ki aap jo access kar rahe hain, for example you are saying okay I'm displaying the value of the 12th index, whereas आपके array का size 10 है, so 12th index की value किसे check करेंगे आप? So यहाँ पर आप वो message generate कर देंगे, and then if you want to assign the value on the 15th index, array का size तो 10 है, 15th index पे value आप assign कर रहे हैं, so again यहाँ पे value assignment assign नहीं होगी, और it generates some kind of just message जिससे आपको पता चल जाए कि the index is the out of bound, ठीक है? जिसे index को access कर रहे हैं, that doesn't lie within the boundary of array. So to be useful, the overloaded subscript operator must return by reference, right? So that we can use the same operator to access the value from the array and to assign the new value or integer value to the particular element of the array, right? We will see in the detail how this can be done. So why return by reference? The reason to check the reason, or to verify the reason, let's check the three different approaches to insert and read safe array elements, and these three approaches are
separate put and get function. We can have a single access function using return by reference. So एक single function है जिसके through हम access करेंगे array के elements को और जिसके through array में हम नई values assign करेंगे, but जो type है इस access function की that is return by reference. And then the overloaded subscript operator using return by reference. So all programs create a class called safe array. Only member data is in array of 10 int values. So just एक member, private data member है जिसका size 10 है और वो integer array है. All three programs check to ensure that all array access are within range. So तीनों program सेम टास्क परफॉर्म करती हैं, बट फंक्शन कॉल में फ़र्क आ जाता है, राइट right? कि आपकी रीडेबिलिटी किससे ज़्यादा बढ़ जाती है और रीडेबिलिटी किससे कम हो जाती है. सेपरेट गेट एंड पुट फंक्शन. सो दिस इज़ अवर सेफ अरे प्रोग्राम. दिस इज़ द कॉन्स्टेंट लिमिट 10 है. सो द ओनली प्राइवेट डाटा मेम्बर इज ए डबल आर और इसका साइज कितना है, लिमिट दैट इज 10 एलिमेंट, राइट. द पब्लिक फंक्शंस आर द पुट एलिमेंट दैट इंसर्ट द एलिमेंट इन द अरे एंड देन get element. The other function is that return that particular index value. किसी particular index पर जो value पड़ी है वो value, उस value को वो return कर देगा, right? For example, यहाँ पर हमने n pass किया, so वो return कर देगा array के nth index की value, so एक integer value return कर देगा, right? Now this is the main function, and in the main function we create the safe array object sa1. And then we have a loop जो जीरो से स्टार्ट होकर 10 तक जाएगा, that means 10 times execute होगा. And then we are calling a function s1.putElement, और put element function को आप दो values pass कर रहे हैं. The first one is the index number that is n. कौन सा index number है, किस index पे value insert करनी है, कौन सी value insert करनी है, that is mentioned in the second parameter. So second parameter में आप बता रहे हैं कि ये वाली value insert करनी है, किस इंडेक्स पे, jth इंडेक्स पे इंसर्ट करनी है. सो वैल्यू ऑफ j इज इनिशियली 0, सो 0 विल बी पास टू दिस फंक्शन, कॉमा 0 मल्टीप्लाई बाय 10, अगेन 0, सो हियर इट इज 0 एंड हियर द वैल्यू इज 0. नाउ यू आर चेकिंग दैट इफ n इज लेस देन 0 और n इज ग्रेटर देन और इक्वल टू लिमिट, सो n शुड बी फ्रॉम 0 टू 9, राइट. सो दिस कंडीशन इज वैलिड, इट इज ट्रू. सो दिस इज फॉल्स कंडीशन, राइट, बिकॉज the value of array is basically equal to 0, right. The condition is if it is less than 0 or greater than or equal to limit. So none of the condition is true. Is it less than 0? No, it is 0. So this condition false. So 0 is greater than or equal to 10. That is also false. So it won't come inside this if statement. So yahan par aayega aur yahan par aane ke baad array of 0th index mein 0 value assign kar dega, right. And so on. इसी तरह से 10 values सारी assign हो जाएंगी. So the values in the array will become, so this is an array. First, these are the values that will be assigned to that array. So it is 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, right? And then we have another for loop, जिसमें we are calling a function with the object sa1. और function का नाम क्या है? Get element. उसको हम index pass कर रहे हैं. So j स्टार्ट हो रहा है 0 टू लिमिट माइनस 1 तक जाएगा, राइट. एंड वी आर पासिंग द वैल्यू ऑफ j कि इस पर्टिकुलर इंडेक्स में s1 ऑब्जेक्ट के पास जो ए डबल आर अरे है उसमें कौन सी वैल्यू पड़ी है. सो फॉर एग्जांपल इफ j वैल्यू ऑफ j इज 5, लेट्स से द वैल्यू ऑफ j इज एक्चुअली j की वैल्यू 5 हो जाती है, लूप चलता जाता है, j की वैल्यू 5 हो जाती है. नाउ गेट el 5, दैट फंक्शन इज कॉल्ड. सो 5 यहाँ पर आ जाएगा n में. नाउ n लेस देन 0, 5 लेस देन 0, दैट इज फॉल्स. 5 ग्रेटर देन और इक्वल टू 10, दैट इज ऑल्सो फॉल्स. सो इट रिटर्न्स अरे ऑफ 5. सो फिफ्थ इंडेक्स की वैल्यू क्या है, दैट इज 30. सो दिस वैल्यू विल बी रिटर्न. सो जब ये वैल्यू रिटर्न होगी, दैट विल बी असाइन टू टेम्प एंड देन यू डिस्प्ले दिस वैल्यू ओवर हेयर इन दिस सी आउट, राइट. सो दिस इज द सेकेंड, दिस इज द फर्स्ट ऑप्शन कि आप जिसमें आपके पास दो फंक्शन है, पुट एलिमेंट एंड गेट एलिमेंट. So, but the function call looks like this. So it doesn't look like the local array for the, let's say,
बेसिक टाइप. फॉर एग्जाम्पल आपने इंटीजर अरे डिक्लेयर कर दी इंट एक्स फाइव एंड देन इफ यू हैव टू असाइन एनी वैल्यू टू एनी इंडेक्स यू कैन राइट एक्स ऑफ आई इक्वल्स टू सम वैल्यू राइट एंड इफ यू वॉन्ट टू एक्सेस द वैल्यू यू कैन राइट एक्स ऑफ एक्स एंड स्क्वेयर ब्रैकेट्स के अंदर इंडेक्स स्पेसिफाई कर देंगे वो वैल्यू उसको एक्सेस कर लेगा उसको आप डिस्प्ले कर सकते हैं या फॉर्मूले में यूज कर सकते हैं. बट हेयर वी आर कॉलिंग अ फंक्शन सो दैट इज दैट डजेंट लुक सेम एज द as the subscript and we are calling two different function not the same function right. So in the next example we will see how we can call a single function. So single access function returning by reference. So ab hamare paas ek hi access function hai jiske through hum kisi particular index ka reference return kar sakte hain. Kis particular index ka jo aap index yahan pe isko batayenge ki is index kis index ka reference chahiye right. इंडेक्स एलिमेंट जीरो का चाहिए वन का चाहिए टू का चाहिए सो इट विल रिटर्न दैट रेफरेंस आफ्टर चेकिंग द वैल्यू ऑफ एन. अगर वैल्यू एन वैलिड है तो इट विल रिटर्न द रेफरेंस राइट. सो यहां पर आप अरे ऑफ एन कह रही हैं बट जो रिटर्न टाइप है दैट इज इंट एन दैट इज अ रेफरेंस्ड ऑब्जेक्ट राइट. सो दैट इज अ मेन फंक्शन. नाउ मेन फंक्शन में जब ये एक अरे डिक्लेयर हो जाएगी राइट. Now the statement that it will be executed when the value of j is 0 is sa1.access of 0. So that is the statement that is executed for j equal to 1. So this sa1.access 0 ye execute hoga call hoga function access function call hoga usko pehle kaun se pass ho rahi hai 0 value pass ho rahi hai right. So ab ye function kya karega ye function ye karega pehle n ki value ko check karega 0 n की वैल्यू जीरो है सो दिस कंडीशन बिकम फॉल्स इट विल कम ओवर हेयर एंड रिटर्न एरे ऑफ जीरो. सो इस फर्स्ट जो हमारे पास ऑब्जेक्ट है इस ऑब्जेक्ट का ये रेफरेंस रिटर्न कर देगा राइट. सॉरी इस जो एस ए वन ऑब्जेक्ट के पास जो अरे है उस अरे का जो फर्स्ट एलिमेंट है उसका रेफरेंस रिटर्न कर देगा और उस रेफरेंस की टाइप क्या है इंट है बेसिकली ठीक है. बिकॉज यहाँ पर आप इंट टाइप की वैल्यू स्टोर करेंगे वन इंट सेकेंड इंट एंड थर्ड इंट वैल्यू एंड सो ऑन सो 10 इंट वैल्यू स्टोर करेंगे. सो इस इंट का वो एक रेफरेंस रिटर्न कर देगा यहाँ पर बिकॉज द टाइप ऑफ रिटर्न टाइप इज इंट एंड सो व्हेन द रेफरेंस इज रिटर्न सो वी गेट रेफरेंस ऑफ एस वन डॉट अरे दैट इज सम प्लेस टू स्टोर एन इंटीजर वैल्यू एंड इक्वल्स टू जीरो मल्टीप्लाई बाय 10 दैट इज जीरो. सो जीरो विल बी स्टोर इन दिस प्लेस राइट जहां पर जीरो स्टोर हो जाएगा आपके पास एंड देन फॉर जे इज इक्वल टू वन नाउ यू आर पासिंग टू द एक्सेस फंक्शन द वैल्यू वन. सो वन विल कम ओवर हेयर एंड वन लेस देन जीरो कंडीशन इज फॉल्स वन ग्रेटर देन और इक्वल टू 10 कंडीशन इज फॉल्स. सो इट विल कम ओवर हेयर एंड रिटर्न द ऑब्जेक्ट रिटर्न द रेफरेंस ऑफ दिस ऑब्जेक्ट राइट. सो इसको जब रिटर्न हो जाएगा रेफरेंस नाउ दिस स्टेटमेंट विल बिकम रेफरेंस ऑफ एस वन डॉट अरे वन और इस रेफरेंस में आप क्या साइन करें वन मल्टीप्लाई बाय 10 सो 10 वैल्यू विल बी रिटर्न ओवर हेयर ठीक है. और इस तरह से 20 30 40 एंड सो ऑन अप टू 90. नाउ इन ऑर्डर टू एक्सेस दैट वैल्यू यू गेट अ रेफरेंस ऑफ दैट ऑफ jth एलिमेंट ऑफ एस ए वन अरे. एस ए वन ऑब्जेक्ट जो है उसके पास जो ARR जो प्राइवेट डाटा मेंबर अरे है उसका jth इंडेक्स का रेफरेंस ये एक्सेस फंक्शन रिटर्न कर देगा ठीक है. सो एक्सेस फंक्शन क्या कह रहा है उस जो भी हम वैल्यू पास करें j फॉर एग्जाम्पल j इज लेट से 6 यहाँ पे पास किया सो 6 यहाँ पे पास होगा कंडीशन इज ट्रू सो इट रिटर्न्स अरे ऑफ 6 सो दैट इज अरे ऑफ 6 सो इसका ये यहाँ पर रेफरेंस रिटर्न कर देगा बिकॉज दिस इज रिटर्न एज इंट एंड सो ये रेफरेंस रिटर्न करेगा. नाउ दैट रेफरेंस वी हैव इन द असाइनमेंट स्टेटमेंट सो दैट रेफरेंस उसकी टाइप क्या होगी इंटीजर होगी सो दैट इंटीजर वैल्यू विल बी असाइन टू द टेम्प देन एंड देन यू आर गोइंग टू डिस्प्ले द टेम्प विद दिस सी आउट स्टेटमेंट ठीक है. सो दैट इज द सेकेंड मैकेनिज्म इन विच यू स्टिल यूज अ फंक्शन बट नाउ यू यूज अ वन फंक्शन अ सिंगल फंक्शन टू परफॉर्म द इंसर्शन ऑपरेटर इन द अरे एंड टू डिस्प्ले द कॉन्टेंट ऑफ द अरे. In the previous example, we use put el and get el function, right? So in the next, we overload subscript operator the function for that operator within the class. It must return the object of let's say safe array class by reference.
not the object, but the reference of the of any of the element जिसका index हम j में pass करेंगे of the array of the invoking object, right? So this is the array a double r, that is a private data member. So ये जो return करेगा array के nth element का reference return करेगा. Now this is written by reference. So the function is operator this square sign, square bracket sign, and then you are passing an integer value to this function, right? So ye integer value pass kar rahe hain aap is function ko. Let's say how the function is executed. Now ek cheez yahan par dekhiye, so that is now looks like an array, right? Ab user ko keh sakta hai ki sa1 is an array. Okay, sa1 ek array hai. Us array ke jth index mein hum ye value assign kar rahe hain aur us array ke jth index se hum value access kar rahe hain. Previously wo function call lag rahi thi, it doesn't look resemble like a normal array, right? And but internally it is an array. So that is the way you can overload the subscript operator so that ke user ko asani ho, he just write as he just use this object using a subscript to insert or delete the or access any value of the private data member of that array, right? So loop 0 se 10 tak execute hua. So we have an array of element 10. So jab sa1 object create up karenge yahan par, so this memory will be allocated for sa1 and it has a private data member arr jiska size 10 hai. 10 integer value wo store kar sakte. That means 10 into 4 is 40 bytes memory allocate hui hai isko. So now when this statement is executed, now the invoking object for operator subscript function is sa1, that is the invoking object, and the value of the j will be passed to that function as a argument. So j ki value n mein copy ho jayegi aur sa1 will become the invoking function that invoke this operator square bracket function. Aur isko invoke karne ke baad, this means that the private data member of sa1 jo ki ye ek array hai, we can access it in this function, right? Because sa1 is the invoking object that invoke operator subscript sign function, right? So for example, j ki value 0 hai, so sa1 safe array 1 usko 0 yahan pe pass karenge. So first it has to resolve this thing, right? And then this equal sign. So jab isko resolve karenge to function call hoga, j ki value n ko pass ho jayegi, n ki bound check hongi, it is okay because the value of n is 0, and then it returns array of 0. So wo jo first object hai, it will return the reference of this object, right? Return the reference of sa1 dot a double r और स्क्वेयर ब्रैकेट में 0. सो sa1 ऑब्जेक्ट का जो प्राइवेट डेटा मेंबर है a डबल r, उसके 0th इंडेक्स का रेफरेंस रिटर्न कर देगा. एंड देन दैट रेफरेंस कम्स ओवर हियर एंड वी आर असाइनिंग द वैल्यू 0 मल्टीप्लाई बाय 10, दैट इज 0 टू दैट रेफरेंस. सो इस पॉइंट पे 0 वैल्यू स्टोर हो जाएगी. सो नेक्स्ट स्टेटमेंट इज j इज इक्वल टू 1. J is equal to 1 में यहाँ पर एक चीज नोट कर लें, इसको करेक्ट कर लें. दिस इज नॉट लाइक दिस, इट शुड बी sa1 डॉट a डबल r और सबस्क्रिप्ट में 0 और 1, वट एवर, ठीक है. सो रेफरेंस वो रिटर्न करेगा, एक इंटीजर रेफरेंस रिटर्न कर रहा है बिकॉज द टाइप ऑफ द सिंगल एलिमेंट ऑफ दैट अरे इज एन इंटीजर, राइट? सो एक एक एलिमेंट की टाइप इसमें क्या है, हर एलिमेंट इंटीजर टाइप का इस अरे में, राइट? देन द वैल्यू बिकम j की वैल्यू 1 हो जाएगी. सो sa1 नाउ 1 इज पास हियर, सो द कंडीशन इज ट्रू. नाउ इट रिटर्न द रेफरेंस ऑफ दिस ऑब्जेक्ट sa1. SA1 ऑब्जेक्ट का जो प्राइवेट डेटा मेंबर है ARR, उसके 1th एलिमेंट का ये रेफरेंस रिटर्न करेगा. एंड दैट रेफरेंस, जब यहाँ पर वो रेफरेंस आ जाएगा, नाउ नेक्स्ट स्टेप इज टू असाइन दैट वैल्यू. सो 1 मल्टीप्लाई बाय 10, दैट इज 10 टू दैट रेफरेंस. सो 10 विल बी स्टोर एट दिस प्लेस एंड 20 एंड देन सो ऑन, राइट? एंड देन यू आर गोइंग टू डिस्प्ले द वैल्यूज. सो आप वैल्यूज डिस्प्ले कर सकते हैं. सो SA1 जे, सो जे इज 0. So 0 will be passed over here and SA1 become the invoking object to invoke this operator square bracket function. Then it returns array of 0. So array of 0 ka ye reference return karega. So temp is equal to reference of an integer,
राइट, सो दैट इंटीजर वैल्यू विल बी असाइन टू टेम्प, सो जीरो को साइन हो जाएगा और वहाँ पे वो प्रिंट कर देगा जीरो. लेट्स गो टू द प्रोग्राम. नाउ दिस इज द प्रोग्राम, दैट इज द सेफ अरे प्रोग्राम. दिस इज कॉन्स्टेंट इंट लिमिट, सो इट्स वैल्यू कैन नॉट बी चेंज वंस असाइंड एंड यू हैव टू साइन द वैल्यू ऑफ कॉन्स्टेंट वेरिएबल एट डिक्लेयर टाइम, राइट. सबस्क्रिप्ट ऑपरेटर है, इट कॉज दिस फंक्शन टू बी एग्जीक्यूटेड, और इसमें जो रिटर्न टाइप है दैट इज इंट एंड दैट इज आप रेफरेंस रिटर्न करें, एंड रेफरेंस इज बेसिकली बेसिकली यू कैन से द सेकेंड नेम और द अदर नेम ऑफ द मेमोरी लोकेशन, ठीक है. लेट्स कंपाइल दिस प्रोग्राम, एग्जीक्यूटेड. सो दिस इज द आउटपुट, एलिमेंट जीरो की वैल्यू जीरो है, एलिमेंट वन की वैल्यू 10 है, टू की वैल्यू 20 है, एंड सो ऑन, 9 की वैल्यू 90 है, राइट. सो यू कैन ऑल्सो परफॉर्म ऑपरेशन लाइक एस ए वन आई प्लस इज इक्वल, सो SA1 जो ऑब्जेक्ट है, इट्स एन ऑब्जेक्ट ऑफ अ सेफ अरे क्लास. सो हम यूं भी कर सकते हैं इज इक्वल टू SA1 आई प्लस SA1 दैट इज जे. सो यहाँ पर SA1 ये है कि जहाँ पर इंटीजर आएगा एक्स, लेट्स से so it adds the integer value of two arrays, right. So let me write it outside the for loop, role v SA1 SAI, let's say I is 2, the second element hai usme add karega ye, let's say 10 22 let's say wo add karega 3, and then let's print out the value of x. बिकॉज एस ए वन ये जो फंक्शन है ये रेफरेंस रिटर्न करेगा एक इंटीजर का, सो हेयर वी हैव ऑल्सो इंटीजर, इट एड्स दीज टू इंटीजर एंड साइन द रिजल्ट टू एक्स, राइट. सो एक्स इज इक्वल टू एक्स एंड लाइन, लेट सी, एक्स अनडिक्लेयर्ड, ओके, लेट्स डिक्लेयर एक्स फर्स्ट, ओके, नाउ एक्स इज डिक्लेयर्ड. Compile and now execute it. Okay, the value of the second index of the array is 20. So 20 में हमने add कितने किए हैं? 3 add किए हैं. So 3 add करेंगे 23 बन जाएगी x की value, right? So ये आपको बताने के लिए कि SA1 subscript 2 जब ऐसे लिखेंगे आप तो ये function execute होगा और ये function क्या return कर रहा है? आपको एक integer टाइप वैल्यू का रेफरेंस रिटर्न कर रहे हैं, ठीक है. सो इस रेफरेंस में अगर आप इंटीजर ऐड भी कर लें तो इट्स लाइक यू आर एडिंग सम इंटीजर वैल्यू इनटू इंटीजर वैल्यू, राइट. नाउ यू कैन सी दैट दिस सबस्क्रिप्ट ऑपरेटर को ओवरलोड करके हम कितने इजी आसान तरीके से अरे को इस्तेमाल कर सकते हैं टू एक्सेस द वैल्यू और टू राइट द वैल्यू एट द पर्टिकुलर इंडेक्स, ठीक है. सो दिस मैकेनिज्म इज मोर सिंपलर देन द टू फंक्शन मैकेनिज्म और द वन फंक्शन कॉल मैकेनिज्म, ठीक है. सो आप अगर प्रीवियस प्रोग्राम में जिस तरह से हम एक फंक्शन कॉल कर रहे थे, ऑल्दो वी आर अचीविंग द सेम काइंड ऑफ फंक्शनैलिटी, बट दैट कोड बिकम मोर रीडेबल, राइट. ये ज़्यादा रीडेबल है, ज़्यादा अंडरस्टैंडेबल है, ईजिली अंडरस्टैंडेबल है एंड ईजी टू रिमेंबर है एज कम्पेयर टू द राइटिंग एक्सेस फंक्शन और राइटिंग गेट ईएल एंड गेट पुट ईएल फंक्शन. नाउ देयर आर सर्टन रिस्ट्रिक्शन ऑफ ओवरलोडिंग. फॉर एग्जाम्पल, इट यू कैन नॉट ओवरलोड द ऑपरेटर एज दे अप्लाई टू द बिल्ट इन डेटा टाइप्स. फॉर एग्जाम्पल, इफ एक्स इज इक्वल टू 5 एंड वाई, sorry, if y is equal to 5 and x is equal to y plus 5, so overloading plus operator so that x becomes 15 is illegal. So that is not allowed. So must respect the original functional template of the operator.
यू कैन नॉट कन्वर्ट अ यूनरी ऑपरेटर टू बाइनरी ऑपरेटर. सो मैं ऐसा नहीं कर सकता कि मैं यूनरी ऑपरेटर को यूज़ करूँ, दो पैरामीटर्स पास उसको बताऊँ और वो उन दोनों को ऐड कर दे. फॉर एग्जाम्पल मैं कहता हूँ यार मैं अपने प्रोग्राम में प्लस प्लस से ऐड ऑपरेशन परफॉर्म करूँगा. सो आई कैन ओवरलोड प्लस प्लस ऑपरेटर टू ऐड टू ऑब्जेक्ट्स. नो, इट इज़ नॉट पॉसिबल. वाई? बिकॉज ओरिजिनली प्लस प्लस के जो ऑपरेंड हैं दैट इज़ वन. सो इवन इफ यू ओवरलोड दिस प्लस प्लस और माइनस माइनस ऑपरेटर, दैट इज़ आर यूनरी ऑपरेटर, the number of operands with that operator must be one. So वो change नहीं हो सकते, right? So you cannot change the operator's precedence. For example, cannot make the plus operator higher precedence than the static operator. So static operator की, for example, मैं एक operator overloading का function बनाता हूँ distance class में, जो operator plus के नाम से और एक operator static के नाम से, दो distance को multiply कर देता है, दो distance की values को add कर देता है, for example. And if I have a statement like D1 plus D2 plus multiply by D3, D1 plus D2 multiply by D3 and assign it to D4, right? So the statement become D4 is equal to D1 plus D2 multiply by D3 and then semicolon. So now which operation will be performed first? The static operation, that is multiplication operation, because it has the higher priority over the addition operation. So even you overload the multiplication operator, but you cannot change its priority or its precedence. It has a higher precedence than the addition operation. So first it performs the multiplication and then it adds, right? So these are the certain restriction. So not all the operators can be overloaded. There are certain operators, we have seen this thing in the previous lecture as well, that there are certain operators that cannot be overloaded, and these are the member access or the dot operator, scope resolution operator, colon colon, the conditional operator, question mark and colon, that is the ternary operator, and the pointer to a member operator, that is arrow operator. You cannot overload these operators. So and cannot create new operators like, for example, static and. So I say that okay, I create a new operator static and that maybe multiply two numbers, let's say two objects, let's say the value of the two objects, and try to overload them. So it is not possible कि आप इस तरह के किसी operator को overload कर सकें. किस तरह के allow है? Only existing operator can be overloaded. Only the existing operator except the above four operator can be overloaded. No new operator can be overloaded. Okay, now let's come to the data conversion. So data conversion ko hum thoda sa dekhte hain, then we will continue in the next lecture. The equal operator will assign a value from one variable to another variable in statement like integer var1 is equal to integer var2, where integer var1 is a variable of type int and integer var2 is a variable of type int. So dono ki type same hai. So this conversion, ye jo assignment hai, that will be performed by the C++ compiler. So also equal assign the value of one user defined object to another. For example, if you write D2 is equal to D1 semicolon. So D1 की जो object है, दोनों distance के objects हैं. So D1 के जो feet और inches की value है, that will be assigned to the feet and inches of D2 object, right? Provided they are of the same type in the statement like this. So ये दोनों जब add हो जाएंगे, एक object return होगा. That return object is also of the distance class. वो object आप -3 को assign कर देंगे. Where the result of the addition is assigned to another object of the distance class D3, right? So इसमें ज़रूरी क्या है कि equal sign के जो left तरफ है और right तरफ जो object है उनकी type same होनी चाहिए, right? और type same होगी तो equal will be performed by the, this operation will be performed automatically by the C++ compiler, like this. Thus the assignment between the types, whether they are the basic types or user defined types, are handled by the compiler with no effort on our part. That is, we do not have to provide any kind of function like operator equal function to perform the operation like -4 is equal to -3, where both are the objects of distance class, right? So but the only condition is that both of the object on the left and right side of the assignment operator, they are of the same type. What happens when the variables on the different side of the equal signs are of different types?
कि दोनों वेरिएबल जो अपीयर हो रहे हैं, फॉर एग्जांपल एक डिस्टेंस का टाइप का है, दूसरा हमारे पास फ्लो टाइप का है. लाइक फॉर एग्जांपल डेस्ट 3 इज इक्वल टू 3.75 सेमीकोलन. नाउ हु विल परफॉर्म दिस काइंड ऑफ कन्वर्जन. अब 3.75 इज अ फ्लोटिंग पॉइंट वैल्यू जो कि बिल्ड इन है, एंड द अदर वन इज द ऑब्जेक्ट डेस्ट 1, दैट इज अ यूजर डिफाइंड टाइप, डिस्टेंस क्लास का ऑब्जेक्ट है. सो हु विल परफॉर्म दिस काइंड ऑफ कन्वर्जन. एंड फॉर एग्जाम्पल इफ वी हैव अ क्लास डिस्टेंस एंड वी हैव अ क्लास डिस्टेंस 1. सो डिस्टेंस क्लास में हमारे पास प्राइवेट डेटा मेंबर हैं फीट और इंचेस, और डिस्टेंस 1 क्लास में प्राइवेट डेटा मेंबर है माइल्स लेट्स से. एंड देन वी वॉन्ट टू कन्वर्ट d1 इज इक्वल टू d2, वेयर d2 इज एन ऑब्जेक्ट ऑफ डिस्टेंस 1 क्लास एंड d1 इज एन ऑब्जेक्ट ऑफ डिस्टेंस क्लास. सो एक इसमें से डिस्टेंस क्लास का ऑब्जेक्ट है इक्वल के राइट लेफ्ट तरफ, और दूसरा जो ऑब्जेक्ट है जो इक्वल के राइट साइड पे है वो डिस्टेंस 1 क्लास का है. दोनों डिफरेंट क्लास के ऑब्जेक्ट्स हैं. सो डिस्टेंस 1 क्लास में एक प्राइवेट डेटा मेंबर है माइल्स, डिस्टेंस क्लास में हमारे पास दो प्राइवेट डेटा मेंबर है फीट और इंचेस, डिस्टेंस 1 एंड डिस्टेंस. सो नाउ हु विल परफॉर्म दिस काइंड ऑफ कन्वर्जन. इक्वल साइन के दोनों तरफ जो ऑब्जेक्ट हैं दे आर ऑफ डिफरेंट क्लासेस. नाउ द कन्वर्जन विल नॉट बी परफॉर्म बाय द कंपाइलर. ठीक है, सो दोनों डिफरेंट यूजर टाइप के ऑब्जेक्ट्स हों इक्वल साइन में, या उनमें से एक यूजर टाइप का और एक बेसिक टाइप का ऑब्जेक्ट हो, सो अब ये वाली जो असाइनमेंट है दैट विल नॉट बी परफॉर्म बाय द C++ कंपाइलर, एंड यू हैव टू राइट सम काइंड ऑफ फंक्शंस विद इन द डेफिनेशन ऑफ द क्लास टू इन ऑर्डर टू एग्जीक्यूट सच स्टेटमेंट्स. राइट, फॉर एग्जाम्पल डैश 2 इज इक्वल टू 7.55. So let's see the example class distance. So this is our example class. ये distance हमने example class काफ़ी दफ़ा देख चुके हैं. Now I hope you remember this class in which we have a default constructor with two argument, get dest function, uses values input लेने के लिए and show dest function, right? That is a constant function. Get dest function को भी constant function होना चाहिए था. Now conversion between objects and basic types. सो डिस्टेंस की क्लास हमने देख ली है प्रीवियसली. सो वी इंक्लूड दिस टू फंक्शन. सो हमने ये दो फंक्शंस इंक्लूड कर लिए क्लास डेफिनेशन में. द फर्स्ट फंक्शन इज विद द नेम डिस्टेंस. सो व्हाट डू यू थिंक, व्हाट इज दिस फंक्शन, ये फंक्शन क्या होगा? फंक्शन ऐसा फंक्शन मेंबर क्लास में जिसका नाम क्लास के नाम के ही है, वही उसका नाम है जो क्लास का नेम है, ऐसे फंक्शन को कंस्ट्रक्टर कहा जाता है. सो द फर्स्ट फंक्शन हेयर इज द कंस्ट्रक्टर फंक्शन, एंड द पैरामीटर नंबर ऑफ पैरामीटर यू आर पासिंग टू दैट फंक्शन इज जस्ट द 1, एंड दैट इज द इन दैट ऑफ टाइप फ्लोट. सो एक फ्लोट टाइप का आप इसको वैल्यू पास कर रहे हैं व्हेन यू कॉल दिस कंस्ट्रक्टर, एंड दैट वैल्यू इज द मीटर वैल्यू. राइट, सो वैल्यू ऑफ मीटर्स में इसको पास कर रहे हैं. नाउ व्हाट दिस विल do is it will multiply meter with 3.28833 इस वैल्यू से मल्टीप्लाई करेगा. इसका मतलब है कि इसको फीट में कन्वर्ट कर देगा. सो वी गेट द वैल्यू इन फीट. सो ये फीट में हमारे पास वैल्यू आ गई है. राइट, एंड देन जो भी हमारे पास फीट में वैल्यू आई है वो फ्लोटिंग पॉइंट वैल्यू होगी. राइट, वो फ्लोटिंग पॉइंट वैल्यू होगी. दैट इज इट इज 3. फॉर एग्जाम्पल इट इज लेट से the value pass is 1. So now the value in the feet, let's say the value we pass here is 1, we assume it. So yahan par 1 aa jayega. So the value in the FLET in this variable is 3.280833. now with this statement we get the integer part. So integer part of this value is 3. So 3 hamare paas feet mein aa jayega, aur inches mein kya aa jayega, we what we did is hum feet FLET feet वेरिएबल में से फीट माइनस कर देंगे. सो 3.280833 में से माइनस कर देंगे 3 को, बिकॉज दिस वैल्यू इज 3, एंड वी मल्टीप्लाई इट विथ 12, बिकॉज दिस इज 0.280833 फीट. राइट, सो 0.280833 फीट को अगर आपने इंचेस में कन्वर्ट करना है, यू हैव टू मल्टीप्लाई इट विद बाय 12. सो आप 12 से मल्टीप्लाई जब इसे करेंगे, यू गेट द वैल्यू इन द इंचेस.
सो ये जो फीट और इंचीज हैं ये किस ऑब्जेक्ट के होंगे, उस ऑब्जेक्ट के जिसने इस कंस्ट्रक्टर को इन्वोक किया है, राइट। वी विल सी इन द एग्जांपल। नेक्स्ट फंक्शन क्या है इसको हम बाद में देखते हैं, पहले इस कंस्ट्रक्टर को देख लेते हैं। नाउ दिस इज अ मेन फंक्शन, इसमें हमारे पास एक फ्लोट हमने डिक्लेयर किया MTRS। नाउ हेयर वी आर क्रिएटिंग एन ऑब्जेक्ट एंड इफ वी राइट लाइक डेस्ट वन इज इक्वल टू 2.35 और इफ वी राइट डेस्ट वन पैरेंथेसिस 2.35 एंड क्लोजिंग पैरेंथेसिस सेमीकॉलन, सो दे आर बोथ द सेम स्टेटमेंट्स। सो दिस स्टेटमेंट विल कॉज द कंस्ट्रक्टर विद वन आर्गुमेंट टू बी एग्जीक्यूटेड। सो वन आर्गुमेंट कंस्ट्रक्टर कौन सा है, ये वाला कंस्ट्रक्टर है जिसको अभी हमने देखा है। सो दिस इज अ वन आर्गुमेंट कंस्ट्रक्टर, राइट। सो जब ये कंस्ट्रक्टर एग्जीक्यूट होगा 2.3 वैल्यू पास होगी, यहाँ पर 2.35 को मीटर्स में है, उसको मल्टीप्लाई करेंगे इस वैल्यू के साथ, दैट इज दिस वैल्यू 3.280833 एंड कन्वर्टेड इनटू द फीट, एंड फीट में से फिर इंटीजर पार्ट अलग कर लेंगे, और इंटीजर पार्ट अलग करने के बाद जो इसका फ्लोटिंग पॉइंट पार्ट है उसको 12 से मल्टीप्लाई करके इंचेस में स्टोर कर देंगे, राइट। सो दैट इज नाउ द डेटा कन्वर्जन, राइट। यू आर कन्वर्टिंग फ्रॉम फ्लोट, सो आप असाइन कर रही हैं फ्लोटिंग पॉइंट वैल्यू टू एन यूजर डिफाइंड ऑब्जेक्ट ऑफ अ डिस्टेंस क्लास। सो दैट इज वन फॉर्म ऑफ द कन्वर्जन, ठीक है, जिसको आपने अचीव कर लिया बाय यूजिंग द बाय मेकिंग अ कॉल टू द कंस्ट्रक्टर ऑफ द क्लास, एंड दिस इज द वन आर्गुमेंट कंस्ट्रक्टर। इससे पहले हमारे पास डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर था, कंस्ट्रक्टर विद टू आर्गुमेंट था, नाउ दिस इज कंस्ट्रक्टर विद वन आर्गुमेंट, राइट। एंड वी कैन ओवरलोड द कंस्ट्रक्टर। वी हैव अनदर स्टेटमेंट हियर, दिस वन, जब शो डिस्टेंस करेंगे तो आपको डेस्ट वन की वैल्यूज शो कर देगा, राइट, दैट इज वेरी क्लियर। द अदर स्टेटमेंट, इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट इज दिस वन, ओके। सो नाउ व्हाट वी आर डूइंग इज हम डिस्टेंस ऑब्जेक्ट को फ्लोट में कन्वर्ट कर रहे हैं, राइट। सो वी आर कन्वर्टिंग डिस्टेंस ऑब्जेक्ट इनटू फ्लोट। व्हाट इट विल डू इज, व्हाट C++ कंपाइलर विल डू इज, इट बेसिकली लुक फॉर द फ्लोट फंक्शन इन द डिस्टेंस क्लास, ठीक है, ऑपरेटर फ्लोट फंक्शन देख लीजिएगा डिस्टेंस क्लास में। वाई, बिकॉज द टाइप ऑफ द मीटर MTRS इज अ बेसिक टाइप, ठीक है, सो इसमें कोई ऐसा कंस्ट्रक्टर नहीं है, आप इस टाइप की डेफिनेशन को चेंज नहीं कर सकते, यू कैन नॉट चेंज द डेफिनेशन ऑफ द फ्लोट टाइप, राइट। और इसमें कोई हम ऐसा कंस्ट्रक्टर बना दें जिसको हम डिस्टेंस टाइप का ऑब्जेक्ट पास करें, वी कैन नॉट मेक दिस। सो व्हाट वी हैव टू डू इज वी हैव टू राइट द कन्वर्जन फंक्शन इन द डेफिनेशन ऑफ अ डिस्टेंस क्लास, सो दैट जब भी डिस्टेंस क्लास का ऑब्जेक्ट फ्लोट पॉइंट में फ्लोट में कन्वर्ट हो रहा हो तो वो वाला फंक्शन एग्जीक्यूट हो जाए। सो यहाँ पर किस में कन्वर्ट करना है, हमने फ्लोट में कन्वर्ट करना है। नाउ इट विल लुक, C++ कंपाइलर विल लुक फॉर द ऑपरेटर फ्लोट फंक्शन इन द डेफिनेशन ऑफ अ डिस्टेंस क्लास, एंड हेयर इज दैट फंक्शन, ये इस फंक्शन की डेफिनेशन है, राइट। नाउ द इन्वोकिंग ऑब्जेक्ट ऑफ दैट फंक्शन इज डेस्ट वन, सो डेस्ट वन ने इस फंक्शन को इन्वोक किया बेसिकली, राइट। सो दैट इज द इन्वोकिंग ऑब्जेक्ट। सो डेस्ट वन के फीट और इंचेस दे आर डायरेक्टली एक्सेसिबल इन दैट फंक्शन। सो व्हाट वी डिड इज वी गॉट द फीट, वी डिवाइड इट बाय 12, सो दिस इंचेस these inches are the inches of object dest 1 in the main, so aapne iske inches ko 12 se divide kiya, isko convert kiya feet mein, and then aapne isko add kar diya, aapne jo iski dest 1 ki feet ki value ko liya aur isko add kar diya fract feet mein, theek hai, and then you divide fract feet by 3.28 to convert it into the meter and you return that value, ठीक है। सो जब आपने रिटर्न करेंगे ये वैल्यू, दैट वैल्यू विल बी असाइन टू दिस वेरिएबल MTRS जो कि जिसकी टाइप फ्लोट है, ठीक है। सो ये जो वैल्यू जो आप रिटर्न करेंगे, इस वैल्यू की टाइप फ्लोट वैल्यू होगी। हेयर यू डू नॉट नीड टू मेंशन द टाइप ऑफ दिस फंक्शन, द रिटर्न टाइप ऑफ दिस फंक्शन, ठीक है। वाई, बिकॉज ये जो फंक्शन है ये फ्लोट टाइप की वैल्यू को रिटर्न करेगा। कैसे पता चला, इस नेम से पता चल रहा है, ठीक है, बिकॉज यू आर कन्वर्टिंग distance into float. Now it will look into the in the definition of a distance class the function with the name operator float. So that function must be there in the definition of this class in order to execute this statement. Is statement ko execute karne ke liye aapke paas ye function lazmi hona chahiye. And then cout jab hum yahan pe keh rahe hain to hum
meters ki value ko display kar rahe hain. Now we are creating another object and we are converting this. So for this statement again hamare paas yahi function execute hoga, because hum distance dash 2 ko distance type ke object ko convert kar rahe hain float mein. So the compiler will look for the operator float function in the definition of a distance class, theek hai, and then uski values ko hum display kar rahe hain. So this is the end of our lecture today. In this lecture we have seen the example of some of the binary operators, overloading binary operators, and we have also seen a little bit about the conversion between different types, right? We have seen the conversion from float to user defined type. Like here aap float se user defined type mein convert kar rahe hain, and for that we have a constructor in the user defined class. But whenever you want to convert from the user defined type to a basic type, then you have to have a conversion function in the user defined class. So hum isko yahan se kal continue karenge next time, next class mein. Thank you very much.